नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल ऑटोमोटिव सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज का जो मेरे पास गाड़ी है वो रेनो का क्यूट गाड़ी है, आप देख सकते हो। और गाड़ी के अंदर कंसर्न है वो मिस फायरिंग का है। गाड़ी मिस फायर कर रही है, यानी एक सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है। तो गाड़ी मिसिंग कर रही है और गाड़ी एवरेज सही नहीं दे रही है और लो पिकअप है। तो ये कस्टमर का कंसर्न है। तो आज इसको चेक करते हैं और प्रॉब्लम को देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। तो शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम ख़राब करे हुए। और कम समय में आपको ज़्यादा आउटपुट दूंगा मैं, यानी ज़्यादा चीज़ें बताऊंगा मैं आपको। तो कंटिन्यू वीडियो में रहिए और मिस फायरिंग को कैसे सॉल्व करते हैं वो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मिलेगी। तो वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक वीडियो को देखें ताकि पूरी डिटेल में आपको वीडियो मिले और आप इस प्रॉब्लम को कैसे रिजॉल्व कर सकते हो इस वीडियो के माध्यम से आप देख सकते हो। तो सबसे पहले आपको कंसर्न क्लियर कर लेते हैं कि कंसर्न क्या है। तो सबसे पहले गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी करूँगा स्टार्ट। तो आप देख सकते हो गाड़ी मैंने स्टार्ट कर दिया है और गाड़ी कर रहा है मिसिंग, आप देख सकते हो। और यहाँ पर दो इंडिकेशन बन के आ रहा है, इंजन चेक लाइट और एक जिगजैग लाइट आ रहा है। तो ये कंटिन्यू लाइट आ रहा है और एक्सीलेटर कर रहे हैं तब भी मिसिंग कर रहा है। तो पहले मैं बाहर का व्यू दिखा देता हूँ आपको कि क्या कंडीशन है। हमारे जो इंजन वाइब्रेशन कर रहा है या मिसिंग कर रहा है। ये लाइट कंटिन्यू आ रहा है। तो इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे और इसका DTC कोड, ट्रबल कोड भी चेक करेंगे, क्या कोड आ रहा है, ये लाइट क्यों आ रहा है, इसके बारे में बात करेंगे और इसको क्लियर करेंगे और कंसर्न को, प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे। तो सबसे पहले बाहर का जो व्यू है वो दिखा देता हूँ मैं कि क्या कंडीशन है बाहर, किस तरीके से मिसिंग कर रही है गाड़ी। तो आप देख सकते हो बिल्कुल जो मिसिंग कर रहा है। इंजन काफ़ी वाइब्रेशन और मिसिंग कर रहा है, आप देख सकते हो। गाड़ी है तो आपने देखा कि इंजन का वाइब्रेशन किस टाइप से हो रहा है, वो मैंने आपको बाहर दिखाया। गाड़ी अभी भी मेरा स्टार्ट है और काफ़ी नॉकिंग मिसिंग कर रहा है मेरा इंजन, और इंजन लाइट कंटिन्यू आ रहा है। अभी भी मेरा इंजन चेक लाइट है, आप देख सकते हो, और गाड़ी मेरा स्टार्ट है। तो इस चीज़ को चेक करेंगे और फाइंड आउट करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। तो इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, स्कैन टूल लगाना पड़ेगा। और स्कैन टूल से इसका जो ट्रबल कोड बन रहा है उसको मैं चेक करूँगा कि उसमें क्या प्रोसीजर है, उसको फॉलो करते हैं। तो गाड़ी को करते हैं स्विच ऑफ और वापस से इग्निशन ऑन करना है। और सबसे पहले स्कैन टूल लगाना है और स्कैन टूल लगाने के बाद में उसको सर्च करना है कि क्या ट्रबल कोड है। तो सबसे पहले मैंने ऑलरेडी स्कैन टूल लगा रखा है और स्कैन टूल में हम देखते हैं कि कौन सा DTC बन रहा है इसके अंदर उसी पे काम करेंगे। तो सबसे पहले स्कैन टूल में आपको दिखा देता हूँ। जो मेरा इंजेक्शन कंप्यूटर है उसके अंदर जो काफ़ी सारे ट्रबल कोड बने हुए हैं, आप देख सकते हो। इसमें काफ़ी संख्या में ट्रबल कोड है। तो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि कौन सा ट्रबल कोड है, उसके किस पे काम करना है। तो कुछ स्टोर में फॉल्ट है, DTC हैं, और कुछ रेड में फॉल्ट है। तो जो फर्स्ट पॉइंट है मेरा स्टोर से चेक करना है। ऐसा नहीं है कि स्टोर वाले फॉल्ट को छोड़ देना है, उसको भी हमको चेक करना है। तो जो रेड का जो DTC है उसको थोड़ा प्रायोरिटी भी चेक करना है। तो सबसे पहले क्या चेक करेंगे अपन की जो रेड वाले फॉल्ट है उनको चेक करेंगे। तो इसमें रेड में जो फॉल्ट बन के आ रहा है वो इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का फॉल्ट है, आप देख सकते हो। और दूसरे मिस फायर सिलेंडर 3 का आ रहा है और लो फ्यूल मिस फायरिंग का आ रहा है। तो मैं सारे ट्रबल कोड पे तो काम नहीं कर सकता। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जो ये मेरे कोड बन रहे हैं इनको DTC को क्लियर करेंगे सबसे पहले। तो DTC को करते हैं क्लियर और देखते हैं कि इसमें कौन सा जो मेरा रेड वे फॉल्ट है वो कंटिन्यू बन रहा है, उसको चेक करते हैं। तो इसको करते हैं रिफ्रेश और देखते हैं कब कौन सा कोड कंटिन्यू बन रहा है, उसी पे काम करेंगे। तो आप देख सकते हो कंप्यूटर कैटेगरी देख सकते हो, प्रेजेंट और स्टोर फॉल्ट देख सकते हो, इसमें कुछ भी फॉल्ट एरर नहीं दिखा रहा है। तो एक बार गाड़ी को करेंगे स्टार्ट और इसको वापस से इंजेक्शन कंप्यूटर में चल के देखते हैं। यहाँ भी देखोगे तो विदाउट फॉल्ट दिखा रहा है, आप देख सकते हो, कंटिन्यू कोई फॉल्ट नहीं है। तो गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, ये ट्रबल कोड में चलते हैं अपन और गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी स्टार्ट कर दिया है मैंने, लेकिन एक जो मेरा DTC था वो चला गया है, बट एक DTC अभी भी आ रहा है। इसमें जिगजैग का लाइट आ रहा है, आप देख सकते हो, और गाड़ी मेरा अभी भी स्टार्ट है। तो आप देख सकते हो इसमें जो ट्रबल कोड बन के आया है अभी सिलेंडर 3 इंजेक्टर कंट्रोल सर्किट का बन के आया है, और आगे कुछ DTC भी है। DTC कोड है 020313, यानी ये इसका ट्रबल कोड है, DTC का कोड है। और CO के अंदर मेरा ये DTC आ रहा है
और दूसरा लो फ्यूल मिस फायरिंग का आ रहा है, हो सकता है मेरा पेट्रोल कम हो, इस वजह से मेरा DTC आ रहा है, तो वो चीज़ चेक करना पड़ेगा। तो इसको फॉलो करते हैं। ओपन सर्किट आ रहा है, तो ये हो सकता है मेरा कोई सर्किट में प्रॉब्लम हो। आप देख सकते हो ओपन सर्किट आ रहा है, तो इसका प्रोसीजर फॉलो करते हैं और प्रोसेस निकालते हैं सबसे पहले। तो प्रोसीजर क्या है, एक बार इसको मेरे को बुक में देखना पड़ेगा कि क्या प्रोसीजर है। तो 3 नंबर इंजेक्टर का देखते हैं कि इसमें लिख रखा है साफ साफ क्लियरली कि आपको विजुअली चेक करना है कि कोई वायरिंग कटी हुई तो नहीं है या फिर आपका कोई इंसुलेशन में प्रॉब्लम तो नहीं है, तो वो सारी चीज़ चेक करनी पड़ेगी। तो वो चीज़ चेक करते हैं। और दूसरा, अगर अभी भी इसमें DTC रेड के अंदर है तो आपको क्लिक नेक्स्ट करना है, तो नेक्स्ट करते हैं। और नेक्स्ट करने के बाद में कुछ दिखा रहा है कि आपको फ्यूज़ कनेक्टर और लीच कनेक्शन चेक करना है, और उसके बाद में आपको कुछ सिग्नल और सप्लाई चेक करनी है। तो आपको कौन कौन सी चीज़ भी सप्लाई और चेक करनी है। आपका कंपोनेंट है 195 जो इंजेक्टर का कंपोनेंट कोड है, और कनेक्शन कोड है 3FB, और दूसरा कनेक्शन कोड है 3CT तो सिग्नल का और सप्लाई का है। तो वो चीज़ चेक करनी है, तो वो चेक करेंगे। पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, बाद में अपन सब कुछ चेक करेंगे गाड़ी के ऊपर चल के। तो इसका सबसे पहले डायग्राम निकाल लेते हैं कि 3FB और ये क्या है। इसका सबसे पहले डायग्राम निकालते हैं, और उसके बाद में मेज़रमेंट भी करेंगे कि कौन सा हमारा जो इंजेक्टर है उसका रेजिस्टेंस कितना है। तो वीडियो के लास्ट तक एंड बने रहिए, आप देखोगे तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलेगा आपको। उसमें काफ़ी डिटेल में वीडियो है और आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि इंजेक्टर पे पावर सप्लाई कैसे चेक करना है, उसका रेजिस्टेंस कैसे चेक करना है, उसका जो ECU से ग्राउंड होता है वो कैसे चेक करना, सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो कंटिन्यू वीडियो में रहिए। तो वायरिंग डायग्राम मैंने निकाल लिया है, कंप्लीट इंजेक्शन कंप्यूटर का पूरा कंप्लीट डायग्राम है। तो जो हमारा कनेक्शन था 3FB इंजेक्शन, आप देख सकते हो प्लस बन के एक प्रोटेक्शन लिख के आ रहा है आगे। तो ये चीज़ है इसमें कि ये प्लस का वायर है एक इसके अंदर। तो अपन एक बार पूरा कंप्लीट चेक करेंगे इसकी में कौन सा वायर है और कौन सी लोकेशन पे। तो कंप्लीट इसको थोड़ा व्यू बड़ा कर लेते हैं और थोड़ा प्लस करते हैं कि मेरा जो 195 जो मेरा कंपोनेंट था, ये मेरा 195 कंपोनेंट आप देख सकते हो। इस पर अगर क्लिक करेंगे तो ये इंजेक्टर का कंपोनेंट है। यहाँ पर दिखा देता हूँ कि यहाँ पर एक इंजेक्टर लिखा हुआ आएगा, ये 195 है, यहाँ पर देख सकते हो 193 195 आप देखोगे ना, तो ये देख सकते हो इंजेक्टर 3 है। आप यहाँ से क्लियरली देख सकते हो ये इंजेक्टर 3 है। तो अपन को जो चेक करना है, आपको जो चेक करना है वो 195 की जो कनेक्शन है वो चेक करने हैं। तो सबसे पहले इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं और देखते हैं कि 195 पे हमारा कौन सा कनेक्शन है। तो आप देख सकते हो 195 के ऊपर कनेक्शन है, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो जो ये 2 नंबर का जो कनेक्शन है ये जा रहा है मेरा सीधा 45 नंबर की पिन पे जा रहा है, ECU की पे आप देख सकते हो। यहाँ से मैं दिखा दूँ आपको जो कि कनेक्शन है, यहाँ पर कनेक्शन भी दिखा देता हूँ कौन सा है, थोड़ा जूम करना पड़ेगा। 45 नंबर पिन के अंदर आप देखोगे तो ये मेरा 45 नंबर का पिन 3CT और B कनेक्शन है, 3CT B कनेक्शन है। तो वापस कम कर लेते हैं थोड़ा इसको। तो इस पर पावर सप्लाई चेक करनी है, कौन से वायर पे करनी है वो चीज़ चेक करते हैं सबसे पहले। तो थोड़ा बैक करना पड़ेगा। तो आपको दिखा देता हूँ 2 कनेक्शन थे मेरे चेक करने के लिए, जो पावर सप्लाई चेक करनी है 3FB और 3CT। इस पर सिग्नल चेक करना है मेरे को और इस पर पावर सप्लाई चेक करनी है। तो चेक करते हैं सबसे पहले, वापस से डायग्राम निकाल लेते हैं, ये जस्ट दिखाने के लिए मैंने बताया आपको। तो आप देख सकते हो ये जो 195 मेरा जो कनेक्शन है, ये वाला जो कनेक्शन है फर्स्ट वाला जो कनेक्शन है, जो इसका कनेक्शन कोड है 3FB BA, BA कलर का वायर है और 3FB मेरा कनेक्शन है। इस पर मेरा पावर सप्लाई है, आप देख सकते हो। तो इस पर पावर सप्लाई चेक करना है मेरे को, इस पर चेक करना है मेरे को पावर सप्लाई। इस वाले वायर पे मेरे को पावर सप्लाई चेक करना है 1 नंबर पे। और दूसरा मेरा सीधा ECU के अंदर जा रहा है, 2 नंबर का जो पिन है ये इंजेक्टर है मेरा, और 2 नंबर का जा रहा है वो सीधा 45 नंबर की पिन पे जा रहा है। तो सबसे पहले इस पर पावर चेक करेंगे बाहर चल के 1 नंबर पिन पे। ये वाली 1 नंबर पिन है, BA कलर का मतलब वाइट कलर का वायर है मेरा। तो एक बार इसको वापस दिखा देता हूँ कि 2 नंबर जो जा रहा है वो 45 नंबर पे जा रहा है। तो पहले सबसे पहले 1 नंबर चेक कर लेते हैं और थोड़ा इसको जूमिंग कम कर लेते हैं ताकि अच्छे से क्लियर से दिखे आपको वीडियो के अंदर। तो आप देख सकते हो ये जो मेरा वायर है 94 मेरा इंजेक्टर हो गया। तो इस वायर पे पावर सप्लाई चेक करेंगे 1 नंबर पे, और दूसरे की कंटिन्यूटी चेक करेंगे 45 पिन पे चेक करेंगे। ये इंजेक्टर 94 मेरा कौन सा इंजेक्टर था, क्लियर कर लेते हैं एक बार।
195 मेरा इंजेक्टर था, तो इसको एक बार वापस करेंगे। 194 195 था ना। 195 का जो 1 नंबर है ये वाला कनेक्शन है, ये पावर का कनेक्शन है, इसको चेक करते हैं। और 2 नंबर जो है मेरा, ये जो 2 नंबर जा रहा है ये सीधा 45 नंबर पिन पे जा रहा है, तो इसको चेक करेंगे। तो बाहर चल के सबसे पहले 1 नंबर पिन पे पावर सप्लाई चेक करते हैं कि पावर सप्लाई आ रहा है या नहीं आ रहा। तो गाड़ी का इग्निशन स्विच ऑन होना चाहिए, जो कि मैंने कर रखा है। और बाहर चलते हैं एक बार। तो इंजेक्टर का मैंने 3 नंबर का जो कपलर है वो निकाल लिया है, और जो 1 नंबर जो वायर है वो वाइट कलर का वायर है, आप देख सकते हो। इस पर प्रोब लगाएंगे और दूसरा ग्राउंडिंग करेंगे, तो यहाँ वोल्टेज आना चाहिए। तो चेक करते हैं, आप देख सकते हो 1 नंबर पे मैंने लगा रखा है, प्रोब पर लगा रखा है, दूसरा ग्राउंड कर रखा है। तो यहाँ प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है, इसका मतलब मेरा पावर सप्लाई आ रहा है। तो दूसरा नेक्स्ट चेक करेंगे, वो ग्राउंड चेक करेंगे कि ग्राउंड आ रहा है नहीं आ रहा। तो वो चीज़ चेक कर लेते हैं। सबसे पहले सिग्नल जो आना चाहिए, यहाँ से पावर सप्लाई आ रहा है, दूसरे पे सिग्नल आना चाहिए, सिग्नल आ रहा है नहीं आ रहा, तो वो चीज़ चेक करते हैं। दूसरी जो प्रोब है मैंने इस पर लगा रखी है, दूसरा ग्राउंड कर रखा है, तो यहाँ सिग्नल आना चाहिए बट सिग्नल नहीं आ रहा है। तो इस वायर की कंटिन्यूटी चेक करेंगे अपन वायर टू वायर, कि यहाँ पर मेरा जो आ रहा है या नहीं आ रहा। तो एक बार कंटिन्यूटी चेक करते हैं सबसे पहले ECM टू इंजेक्टर 3 का। तो इससे ही पता लगेगा कि मेरा ये जो काम कर रहा है या नहीं कर रहा। एक चीज़ और दिखा देता हूँ, आप अगर ये नहीं है तो आप कैसे चेक करोगे कि आपका इंजेक्टर काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो वो चीज़ चेक करेंगे। गाड़ी स्टार्ट कर। तो आप देख सकते हो मिसिंग तो कर ही रहा है, लेकिन यहाँ अगर अपन इसको 3 नंबर वाले को कनेक्शन हटाएंगे यहाँ पर, तो आप देख सकते हो बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है, यानी मिसफायरिंग कर रहा है। यहाँ से भी कंफर्म कर सकते हो 1 बाय 1 कनेक्टर निकाल के। अगर इसको भी निकाल देंगे तब भी सेम कंडीशन रहेगा, यानी 3 नंबर सिलेंडर जो वर्किंग कर ही नहीं रहा है, यही मेरा प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसकी हार्नेस चेक करेंगे। तो सबसे पहले इसका हार्नेस चेक करेंगे, इंजेक्टर टू ECM। तो हार्नेस चेक करते हैं, सबसे पहले कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो कंटिन्यूटी चेक करते हैं यहाँ से लेके यहाँ तक का। तो इसका कनेक्टर ओपन होना चाहिए और बैटरी वायर डिस्कनेक्ट होना चाहिए। तो सबसे पहले मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी पे सेट करना है, और दूसरा कनेक्टर है जो प्रोब है मेरी, वो ब्लू कलर का वायर है, आप देख सकते हो यहाँ पर जो ब्लू कलर का वायर है। इधर से मैं दिखा दूँ आपको, ये जो ब्लू कलर का वायर है इस पर चेक करना है। इस पर प्रोब लगाते हैं सबसे पहले एक प्रोब लगानी है ब्लू कलर वाले 2 नंबर पिन पे। और दूसरा जो ECU का जो कनेक्टर है मेरा, जो फर्स्ट वाला कनेक्टर है, आप देख सकते हो ये वाला कनेक्टर है, इस पर 45 नंबर की पिन चेक करनी है, जो कि मैंने आपको वहाँ डायग्राम के अंदर दिखाया था। तो यहाँ पर 45 पिन देखते हैं कौन सी है। 45 पिन नंबर दिखाऊंगा मैं आपको कि कौन सी इसके 45 पिन नंबर, यहाँ से देख सकते हो 45 पिन नंबर मैं दिखा देता हूँ आपको कौन सा है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ बन के बना हुआ है, यहाँ पर 48 बना हुआ है, 48, 47, 46, ये 45, ये वाली मेरी 45 पिन नंबर है। तो इसको मैं दिखा देता हूँ आपको कि कौन सी वाली है। तो यहाँ पर मार्किंग करेंगे और इसको लगाएंगे। 48, 47, 46, ये 45, ये वाली मेरी पिन है, ये 45 पिन नंबर है। इसको इसमें अटैच करेंगे और यहाँ पर कंटिन्यूटी चेक करेंगे। ये लगा दिया है मैंने, और यहाँ पर देखेंगे कंटिन्यूटी आ रहा है नहीं आ रहा। तो ये कंटिन्यूटी चेक करते हैं। आप देख सकते हो मैंने ये लगा रखा है, इधर से भी ये लगा रखा है, बट कंटिन्यूटी नहीं बोल रहा है, यानी ये मेरा सर्किट है ये ओपन है कहीं से कहीं। इंजेक्टर का जो वायर है वो कहीं ना कहीं ओपन है, यही मेरा प्रॉब्लम है। तो वायर की सर्किट को चेक करेंगे और शॉर्ट टू ग्राउंड भी चेक करेंगे। यहाँ पर यहाँ भी कुछ नहीं आ रहा है, तो शॉर्ट टू पावर भी चेक कर लेते हैं। शॉर्ट टू पावर में भी कुछ नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो 45 नंबर पिन पे, 45 नंबर पिन भी आप देख सकते हो यहाँ से क्लियरली, अगर आपको दिख रहा हो तो कैमरे में इतना ही दिख पाएगा। जो ये वाली पिन है मेरी 48, 47, 46, 45, तो इस पिन पे ये नहीं आ रहा है, तो इस कंटिन्यूटी नहीं आ रहा। तो वायरिंग को ट्रेस करते हैं, सबसे पहले ओपन करेंगे वायरिंग को। तो टोटली मैंने ब्लेड से ओपन कर दिया है, इसको एक बार बाहर निकालेंगे वायरिंग को और देखेंगे कि वायर कहाँ पर है, और ट्रेस करेंगे इसको वायरिंग को कि कौन सी कहाँ पर वायरिंग है।
सबसे पहले एक एक वायर को निकाल के चेक करना पड़ेगा, और जो ब्लू कलर का वायर है उसी को ट्रेस करना पड़ेगा कि इसमें ब्लू कलर के कितने वायर हैं। सबसे पहले ये जो मेरा ब्लू कलर का है, ये देख सकते हो आप, ये डैमेज पड़ा है, यानी कुछ कट गया है मार्किंग से। यहाँ से देख सकते हो ये वाला वायर डैमेज है मेरा। इसको रिपेयर करेंगे, और रिपेयर करने के बाद में देखते हैं कि इसका कंडीशन क्या हुआ, गाड़ी की क्या हालत है, और गाड़ी सही हुआ या नहीं हुआ, वो कंप्लीट डिटेल से वीडियो मिलेगा। तो इसको करते हैं रिपेयर। तो आप देख सकते हो कहाँ से मेरे इसको सर्किट मेरे को ब्रेक मिला है, यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से मेरा ये सर्किट ब्रेक मिला है मेरे को पूरी वायरिंग निकालने के बाद में। तो इसको एक बार रिपेयर करेंगे और देखते हैं कि मेरा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ या नहीं हुआ। तो आप देख सकते हो ये टच होके कटा है, ये क्या है, ये तो रिपेयर करके ही पता लगेगा। तो एक बार रिपेयर करते हैं और देखते हैं क्या कंडीशन है गाड़ी की। रिपेयरिंग करते हैं सबसे पहले। तो वायर को मैंने अच्छे से रिपेयर कर दिया है, और सेम थिकनेस का वायर ही लगाना है आपको। यहाँ पर मैंने रिपेयर कर दिया है। तो एक बार इसको चेक करेंगे, बाद में इसकी यहाँ की फ़िटिंग करेंगे। सबसे पहले गाड़ी की फ़िटिंग करते हैं। तो गाड़ी का कंप्लीट फ़िटिंग कर दिया है, इधर से इंजेक्टर का भी लगा दिया है और ECU का वायर भी लगा दिया है मैंने। तो लगाते हैं बैटरी का वायर और गाड़ी को चेक करते हैं। इधर से कर दिया मैंने रिपेयर, और चेक करते हैं गाड़ी की मिसिंग वगैरह क्या कंडीशन है। तो गाड़ी का करते हैं स्विच ऑन और गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। तो गाड़ी को स्टार्ट कर दिया, बट अभी भी लाइट आ रही है ना, और गाड़ी का मिसिंग जा चुका है। तो एक बार गाड़ी को ऑफ़ करेंगे और गाड़ी की करेंगे DTC क्लियर, और देखते हैं कि यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ। तो गाड़ी को करते हैं DTC क्लियर और देखते हैं कि प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ नहीं हुआ। वैसे प्रॉब्लम मिल गया था मेरा, और प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर बाहरी ब्रेक मिला है, यानी ओपन सर्किट था वहाँ पर। तो क्लियर कर लेते हैं DTC को एक बार अगेन, और देखते हैं कि वहाँ पर प्रॉब्लम जो DTC था, वो DTC क्लियर करने के बाद भी मेरा DTC आ तो रहा था, लेकिन प्रॉब्लम मेरा कर रहा था। अब यहाँ पर कंप्यूटर के DTC है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। अपन करेंगे गाड़ी को स्टार्ट, और यहाँ पर देखते हैं कि लाइट चला गया है, आप देख सकते हो बिल्कुल चला गया है। गाड़ी को करते हैं स्टार्ट, और गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद लाइट चला गया है, आप देख सकते हो, यानी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है मेरा। और इधर भी कोई DTC नहीं आ रहा है, आप देख सकते हो, बिल्कुल क्लियर हो चुका है। ये कंप्यूटर का DTC है। जैसे मैं इसको पावरलेस दूंगा तो ये मेरा DTC स्टोर में होकर चला जाएगा। बाकी वो प्रॉब्लम नहीं है जो मिसिंग कर रही थी। तो बाहर इंजन का व्यू भी देख लेते हैं कि इंजन की क्या कंडीशन है, मिसिंग वाइब्रेशन थोड़ी कर रहा है, वो चेक कर लेते हैं। ऐसा मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और जो मेरा प्रॉब्लम था वो इंजेक्टर की वायरिंग का प्रॉब्लम था। जैसे मैंने वायरिंग की सर्किट को ट्रेस किया और उसकी कंटिन्यूटी चेक की, और वहाँ पर पावर सप्लाई चेक किया, तो मेरे को ये प्रॉब्लम मिल गया है। एक बार बाहर चेक करते हैं, वो इंजन का कंडीशन देखते हैं कि मिसफायरिंग थोड़ी कर रहा है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल साइलेंट हो चुका है इंजन, कोई मिसिंग नहीं है। गाड़ी ओके हो चुकी है, जो मैंने रिपेयर किया था बिल्कुल ओके हो चुका है, देख सकते हो। तो प्रॉब्लम मेरा सॉल्व हो चुका है। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब बनाना भूलें। और जब भी मिसिंग, जर्किंग या फिर यहाँ पर इंजन का जो चेक लाइट आए और गाड़ी स्टार्ट ना हो, तो उस कंडीशन के अंदर आप DTC ट्रबल कोड चेक करके स्कैन टूल से प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हो। थैंक यू।